नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और ई कुंजी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। खांसी चाहे बलगम वाली हो या बिना बलगम वाली, आज जो नुस्खा मैं आपको बता रहा हूं वो सब तरह की खांसी को तुरंत खत्म कर देता है। खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए लहसुन का रस काम में लेना है। लहसुन का रस निकालने के लिए लहसुन की कलियों को छील लीजिए। लहसुन की इन छिली हुई कलियों को मिक्सी में थोड़े से पानी के साथ पीस लीजिए। फिर इसे चलनी की सहायता से छान लीजिए। इस तरह लहसुन का रस बड़ी आसानी से निकल आएगा। लहसुन की प्रकृति बहुत गर्म होती है, इसलिए इसकी बहुत थोड़ी सी मात्रा ही काम में लेनी है। आप एक कटोरी में 5 बूंद लहसुन का रस ले लीजिए। लहसुन के इस रस में आप 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। ये आपकी एक बार की खुराक बन गई। इसे आपको दिन में 2 बार खाना है। रोजाना सुबह और शाम को आप इसे खाइए। ये खांसी को बड़ी तेजी से ठीक करता है। लहसुन में मौजूद एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल गुण तुरंत इन्फेक्शन से लड़ना चालू कर देते हैं और विषैले तत्वों को शरीर से बाहर निकालने लगते हैं। इस तरह एक दिन में ही इन्फेक्शन बहुत कम हो जाता है। 3 से 4 दिन में इन्फेक्शन पूरी तरह ठीक हो जाता है और खांसी भी ठीक हो जाती है। लहसुन का यूज खांसी के साथ साथ गले के दर्द को भी खत्म करता है। साथ ही अगर खांसी बलगम वाली हो तो ये बलगम को भी बाहर निकाल देता है और बलगम नहीं बनने देता है, जिससे बलगम वाली खांसी में भी तुरंत फायदा मिलता है। तो दोस्तों, खांसी होते ही इस नुस्खे को यूज कीजिए जिससे खांसी तुरंत ठीक हो जाए। आप हेल्दी और हैप्पी रहें, इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूं। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।